हेलो दोस्तों, प्राइमेक्स चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज मैं कुछ सैमसंग के जो छोटे कार्ड होते हैं इनके बारे में आज आपको इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं। इसको जैसे कि आप यहां पे देख पा रहे हैं, ये सारे के सारे कार्ड हमें जो है तीनों ये हमें एक से दिखाई दे रहे हैं, लेकिन इसमें क्या डिफरेंस है, किस तरीके से हम पहचाने इन कार्ड को कि ये कार्ड कौन सा किस में लगने वाला है दोस्तों। तो इसी बारे में आज मेरी वीडियो है, और वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों लाइक ज़रूर कर दें और साथ में जो है चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आपको नई नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और नई से नई जानकारी, नई से नई आप रिपेयरिंग के बारे में कुछ ना कुछ नया सीखते रहे। तो चलिए दोस्तों हम करते हैं वीडियो शुरू। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, हमारे पास सैमसंग के ये तीनों हमारे पास कार्ड रखे हुए हैं। मैं आज आपको बताऊँगा किस तरीके से हम इसको आइडेंटिफाई करें कि हाँ ये कौन सा कार्ड किस तरीके से यूज़ होगा, किस तरीके से हम इसको डिफरेंस तरीके से भी हम इसको यूज कर सकते हैं। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, एक कार्ड मेरे पास यहाँ पे रखा हुआ है, ये आप देख रहे हैं, ये हम एक कैपेसिटर है, इसमें छोटे छोटे दो कैपेसिटर लगे होते हैं, तो वो सिंगल डोर का हम मानते हैं, छोटे वाले कैपेसिटर का। लेकिन ये उसकी वैल्यू को बढ़ाकर यहाँ पे जो है एक ही कैपेसिटर लगा दिया है इन्होंने मोटा, तो यहाँ पे ये भी सिंगल डोर में ही हमारे काम करता है। लेकिन ये वाले जो कार्ड है हमारे पास, ये सिंगल डोर और डबल डोर दोनों में हमारे काम कर लेते हैं। लेकिन इसमें हम पहचानेंगे कैसे कि जो हमारा 2-in-1 कार्ड है, मतलब दो तरीके से हमारा वर्क करता है सैमसंग का छोटा कार्ड, तो उसको हम कैसे पहचानें कि कौन सा कार्ड हमारा 2-in-1 है। यहाँ पे आप देख रहे हैं, यहाँ पे ये भी हमें सेम दिखाई दे रहा है। हम अगर कंडेंसर की जो वैल्यू है, कैपेसिटर की जो वैल्यू है, वो अगर देखते हैं तो 250 वोल्ट और 680 UF हमें यहाँ पे नज़र आ रहा है। और हम दूसरे को देखते हैं तो यहाँ पे भी आपको कोई भी फ़र्क हमें दिखाई नहीं देगा, 250 और यहाँ पे 680 UF, मतलब कि सब कुछ सेम है। और आप यहाँ पे देखोगे कुछ भी यहाँ पे डिफरेंस नहीं है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो इसमें डिफरेंस है वो दोस्तों इसका जो ये नंबर होता है, दोस्तों ये वाला, इससे ही हम पहचान सकते हैं कि ये वाला जो कार्ड है वो किस तरीके से यूज़ आएगा, किस तरीके से कहाँ लगेगा, कौन सा कार्ड है, किस तरीके का कार्ड है, वो इसी पे डिपेंड करता है दोस्तों। अब ये नंबर जो है ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है, और ये जो नंबर है ये आपको सब कुछ सेम आपको दिखाई देगा। यहाँ से भी आपको सब कुछ सेम दिखाई देगा। आप यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे अगर मैं इसको बैक साइड से देखता हूँ तो सब कुछ आपको सेम दिखाई देगा। आप यहाँ पे कंफ्यूज हो जाएंगे कि हाँ यार ये तो सब कुछ सेम है, फिर इसमें डिफरेंस क्या है, कौन सा हमारा 2-in-1 है, मतलब कौन सा ऐसा कार्ड है जो सिंगल डोर में भी काम कर जाएगा और डबल डोर में भी हमारा काम कर जाएगा। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो ये वाला जो कार्ड है 36DA, ये वाला जो नंबर है, ये अगर आपको कहीं भी कार्ड मिलता है, यहाँ पे आप देखेंगे, ये वाला आप देखेंगे, यहाँ पे आप इस तरीके से इसका इस तरीके से हम कर लेंगे तो ये वाला जो नंबर है आप देखेंगे, इस नंबर का जो भी कार्ड होता है, ये आप देखेंगे, ये वाले नंबर का जो भी कार्ड होता है आपका यहाँ पे 2-in-1 होता है। मतलब इसको हम सिंगल डोर और डबल डोर दोनों में हम इसको यूज कर सकते हैं। लेकिन हमारे पास ये वाला जो कार्ड है आप देखोगे, इसका जो नंबर है IN6, मैं इसको सीधा करता हूँ, यहाँ पे आप देखोगे इसका जो नंबर है यहाँ पे IN36D92, इसका अलग नंबर है, आप यहाँ पे नोट कर सकते हैं। यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहता हूँ थोड़ा सा अच्छी तरीके से। यहाँ पे आप देखोगे 36DA है यहाँ पे, और यहाँ पे जो है IN36DA है, मतलब इसमें काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस है। और यहाँ पे यही फ़र्क है सिर्फ इसमें सिर्फ ये जो IC हमारी पीछे लगी होती है, ये प्रोग्राम IC होती है, इसमें सारा जितना भी सॉफ्टवेयर है वो इस IC के अंदर है। किस तरीके से ऑपरेट होना है, सिंगल डोर पे चलना है, डबल डोर पे चलना है, वो यही IC ऑपरेट करती है। और यहाँ पे आप देखेंगे सब कुछ आपको सेम दिखाई देगा, बस फ़र्क इसमें इसके प्रोग्राम का है, जिससे कि ये हमारा जो यहाँ पे आप देखेंगे इस तरीके से ये हमारा, इससे हम पहचान सकते हैं। यहाँ पे आप देखेंगे इसमें थोड़ा सा अलग फ़र्क है, ये सिर्फ हमारा सिंगल डोर में ही काम करता है दोस्तों। यहाँ पे जो है ये जो कार्ड है हमारे पास, ये सिर्फ सिंगल डोर में ही काम करता है, ये हमारा डबल डोर में काम नहीं करेगा। अब मैं इसकी आपको चेकिंग दिखा देता हूँ। यहाँ पे ये हमारे पास डबल डोर का है, मतलब कि ये वाला जो हमारे पास कार्ड है ये सिर्फ डबल डोर में ही चल पाएगा, ये सिंगल डोर में नहीं चल पाएगा। लेकिन ये वाला जो कार्ड है हमारा सब कुछ सेम है, लेकिन ये सिंगल डोर में भी काम कर जाएगा और डबल डोर में भी काम कर जाएगा। यहाँ पे मैं इसको लगाता हूँ, ये हमारा कंप्रेसर है, इसको मैं अटैच करके इसको लगाता हूँ और देखते हैं हमारा वर्क करता है या नहीं करता। यहाँ पे फ्रेंड मैंने इसको यहाँ पे अटैच कर दिया है, कंप्रेसर का जो हमने ये टर्मिनल पे ये हमने WV करके यहाँ पे ये लगा दिया है, इसका जो कनेक्टर है वो हमने लगा दिया है। ओवरलोड है, ये हमारा LG की वायरिंग है, इससे मैं LG का कार्ड भी चेक कर लेता हूँ, और यहाँ पे मैं सैमसंग का कार्ड भी इसी से चेक कर लेता हूँ। तो यहाँ पे इसका मेन प्लग हम लगाते हैं, और यहाँ पे आप देखोगे लाइट हमारी
ब्लिंक करने लगेगी। ये आप देखें, ये लाइट हमारी ब्लिंक करने लगेगी, मतलब करंट हमारा अंदर की साइड में इसमें चला गया। अब यहाँ पे करीब इसको आपको करीब 5 मिनट के करीब, यहाँ पे 2 मिनट 3 मिनट 5 मिनट के करीब इसमें वेट होता है, वेटिंग। तो इसमें वेटिंग करते हैं और हम यहाँ पे देखते हैं कंप्रेसर हमारा चालू होता है या नहीं होता है। कुछ ही देर में दोस्तों ये हमारा कंप्रेसर चालू होने वाला है। यहाँ पे हमने 2 in 1 वाला कार्ड लगाया है, मतलब सिंगल डोर और डबल डोर दोनों पे हमारा वर्क करता है ये। तो वो वाला जो है हमने कार्ड यहाँ पे लगाया है और यहाँ पे कुछ ही देर में हमारा कंप्रेसर जो है स्टार्ट होने वाला है। यहाँ पे दोस्तों हमारा कंप्रेसर जो है स्टार्ट हो गया है। आपको यहाँ पे साउंड भी, आपको आवाज़ यहाँ पे आ रही होगी। यहाँ पे जो है कंप्रेसर जो है हमारा स्टार्ट हो चुका है। ये दोस्तों हमारा कंप्रेसर स्टार्ट हो चुका है। आप यहाँ पे लाइट देख सकते हैं, यहाँ पे लाइट जो है रेगुलर हमारी ग्लो कर रही है। तो यहाँ पे हमारा कार्ड हमारा कंफर्म हो चुका है कि ये हमारा डायरेक्ट भी चल सकता है, मतलब सिंगल डोर पे भी ये हमारा काम कर देता है दोस्तों। तो यहाँ पे मैं इसको बंद करता हूँ। यहाँ पे दोस्तों ये हमारे पास वो कार्ड था जो हमें 2 in 1 था, मतलब दोनों में काम करता था। ये दोस्तों हमारा डबल डोर का है। अब इस डबल डोर के में दोस्तों जब तक हमारे पास ये बड़ा कार्ड नहीं लगेगा, ये आप देख रहे हैं, ये हमारे पास अगर बड़ा कार्ड नहीं लगेगा तब तक ये हमारा वर्क नहीं करेगा। ये बड़ा कार्ड है, इसके साथ में लगता है डबल डोर में। अगर जब तक ये वाला कार्ड इसके साथ में नहीं लगेगा, जब तक इसके पूरे कनेक्शन नहीं होंगे, अंदर से थर्मोस्टेट सेंसर वगैरह के नहीं होंगे, तब तक ये वाला कार्ड जो है हमारा ऑन नहीं होगा, ऑपरेट नहीं होगा। मैं यहाँ पे इसके तार लगाता हूँ, यहाँ पे आप देखेंगे। तो यहाँ पे मैं इसमें कितना भी टाइम यहाँ पे इसको लगाए रखूँ और यहाँ पे लाइट भी हमारी ग्लो होगी। यहाँ पे सब कुछ सेम वैसे ही वर्क करेगा, लेकिन ये हमारा कितना भी आप इसको आधा घंटा रख दें तब भी हमारा वर्क नहीं करेगा, क्योंकि इसमें जो सिस्टम है, इसका जो प्रोग्राम है, इसमें जो सॉफ्टवेयर है, वो इस कार्ड के अटैचमेंट से दिया गया है। मतलब जब तक ये वाला कार्ड इसमें नहीं लगेगा तब तक ये वाला कार्ड हमारा ऑपरेट नहीं होगा। तो मैं इसको बंद ही कर देता हूँ। तो ये वाला आपको समझ आ गया होगा किस तरीके से हम कार्ड को पहचानें। सिंगल डोर में तो आप ये वाला लगा ही सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इससे छोटे 2 कैपेसिटर वाले भी आते हैं, वो भी लगा सकते हैं आप। लेकिन अगर आपको कहीं ये कार्ड मिलते हैं, आपके पास कोई ऐसी दिक्कत है जिससे कार्ड आपको उपलब्ध नहीं हो रहा, तो आप ये वाला सिंगल डोर में भी आप इसमें लगा सकते हैं। बहुत ही बेहतरीन तरीके से इस कार्ड काम करता है। यहाँ पे फ्रेंड, अगर आपको कोई भी कार्ड की रिक्वायरमेंट हो तो आप मुझे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे LG का है हमारे पास, ये LG है, ये सैमसंग है। ये हमारे पास सैमसंग का बड़ा कार्ड है। यहाँ पे बर्जर और यहाँ पे जो है LED वाला सारे कार्ड हमें यहाँ पे मिल जाते हैं दोस्तों। यहाँ पे अगर आपको कोई भी कार्ड की जो है इंक्वायरी हो, मतलब कि PCB में जैसे कि वॉशिंग मशीन की हो गई, या फिर हमारी सैमसंग में जो इन्वर्टर मॉडल के हमारे फ्रिज आ रहे हैं, उनकी अगर कोई भी रिक्वायरमेंट हो तो आप मुझे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर जो है डिस्क्रिप्शन में दिया गया है नीचे, या फिर आप जो है मैंने यहाँ पे भी मेंशन कर दिया है, यहाँ पे भी आप कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। व्हाट्सएप पे आप मैसेज कीजिएगा, फ़ोटो भेजिएगा, वहाँ से मैं आपको बता दूंगा मेरे पास ये कार्ड उपलब्ध है नहीं है। अगर होगा तो आगे का हम प्रोसेस मैं आपको बता दूंगा किस तरीके से आप तक वो पहुँचेगा। मैं यहाँ से कोरियर करा देता हूँ और आपको बहुत ही आसानी से वो कार्ड हमारे पास मिल जाता है। तो यहाँ पे कोई भी क्वारी हो तो आप मुझे बता सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं। आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको समझ आई होगी। वीडियो आपको समझ आई तो दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर करें, और अगर आप चाहते हैं कि इसी तरीके से नई से नई वीडियो आपको मिलती रहे तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई इन्फो के साथ। ओके, बाय बाय।